अब सारी तस्वीर बिल्कुल साफ हो जाएगी। वो जो मुसलसल खांसी है, वो दरअसल जिस्म की उस तेजाबी धुंध को गले से निकालने की कोशिश है। गले में गांठ का एहसास, ये मुसलसल सोजिश की वजह से गले के पट्टों का अकड़ना है। और बैठी हुई आवाज़, ये इसलिए है क्योंकि तेजाब आपकी नाजुक आवाज़ की नालियों को सुजा देता है। तो अब जब हम मुजरिम को भी जान चुके हैं और उसके हमले का तरीका भी समझ चुके हैं, अच्छी खबर ये है कि इसका मुकाबला किया जा सकता है।